नमस्कार दोस्तों, आप सभी का द हिस्ट्री यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है और मैं हूं विकास टेकरी। दोस्तों, इंडोनेशिया के बाली के पूर्वी भाग में एक सुम्बा द्वीप है जिसकी आबादी लगभग 8 लाख है। इस द्वीप में ईसाई और मुस्लिम धर्म के अलावा एक प्राचीन धर्म मरापू का भी बड़े पैमाने में पालन किया जाता है। दोस्तों, इस द्वीप के अगर किसी पुरुष को कोई लड़की पसंद आ जाती है तो वह उसका अपहरण कर शादी कर लेता है और बताया जाता है कि अपहरण और शादी के अधिकतर मामलों में लड़की के परिवार वाले भी मदद करते हैं। हालांकि इस पर लड़की की मर्जी ना के बराबर होती है, लेकिन इसके अलावा उनके पास और दूसरा विकल्प भी नहीं होता है, क्योंकि अगर कोई लड़की शादी के लिए मना कर देती है तो उन्हें और उनके परिवार को पूरे समाज से बेदखल कर दिया जाता है और उनके ऊपर कई पाबंदियां लगा दी जाती है और उनका विवाह भी नहीं होने दिया जाता है, बशर्ते उन्हें यह करना पड़ता है। इस पर स्थानीय इतिहासकार फ्रांस बोरा हैवी कहते हैं कि यह कुप्रथा सुम्बा की सांस्कृतिक परंपराओं का हिस्सा नहीं रही है। इसका प्रयोग केवल पुरुष अपनी इच्छाओं की पूर्ति हेतु करते हैं और परिणाम महिलाओं पर अत्याचार। इस प्रथा के कारण सुम्बा टापू पर बाल विवाह भी उड़ रहे हैं। दोस्तों, यह मामला पूरी दुनिया के सामने तब आया जब इस द्वीप से अपहरण के कुछ वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो गए। महिलाओं से संबंधित संगठन इस कुप्रथा को बंद करने में पुरजोर से समर्थन कर रहे हैं और इंडोनेशिया सरकार भी इस कुप्रथा को बंद करने की ओर है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि सुम्बा टापू जैसे समझदार लोग बस सुम्बा टापू में ही है तो आप गलत हैं, क्योंकि बिहार में भी एक ऐसी ही प्रथा चलती आ रही है, पकड़वा विवाह। दरअसल बिहार राज्य में युवाओं को किडनैप कर उनका पकड़वा विवाह करवाया जाता है, अर्थात उनका अपहरण कर उन्हें बंदूक की नोक पर जबरदस्ती उनकी शादी करवाई जाती है और शादी के लिए उन पर दबाव बनाया जाता है। दोस्तों, शादी जो है, जो प्रेम बंधन है, एक प्रेम का एक महत्वपूर्ण बंधन है और इसे केवल भारतीय संस्कृति में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की संस्कृति में सबसे ऊंचा दर्जा दिया गया है। लेकिन हालांकि कुछ ऐसे गिने चुने लोग होते हैं जिनकी मन बुद्धि के कारण हमें शर्म से सर नीचे झुकाना पड़ता है। दोस्तों, वीडियो के अंत में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि कभी बेवजह भी मुस्कुरा कर देखो, जिंदगी भी आपके साथ मुस्कुराएगी। जय हिंद।